नमस्कार दोस्तों, अगर आप मसूरी आ रहे हैं तो यहाँ पर माल रोड पे मैगी खाना मत भूलिएगा, आपको बड़ा मज़ा आएगा। ठंड के समय में पहाड़ों के बीच में मैगी का अपना ही मज़ा है। और ये आपको पूरी जो मैगी मिलती है, एक प्लेट 50 रुपये की है, जिसके अंदर आपके वेजिटेबल्स भी डले होते हैं। तो आप ये देख सकते हैं कितनी टेम्पटिंग लग रही है, खाने में बड़ा मज़ा आता है। तो ये माल रोड की स्पेशलिटी है, तो मैगी जरूर खाइएगा जब भी आप मसूरी। दूसरी आइटम जो आपको मसूरी आके जरूर ट्राई करनी है तो है वो है स्वीट कॉर्न। यहाँ पर आपको माल रोड पे काफ़ी जगह मिलेंगे स्वीट कॉर्न्स, वो नींबू डाल के मसाला डाल के काफ़ी अच्छा बनाते हैं, 50 एक कप होता है। तीसरी चीज़ जो आपको ट्राई करनी है लोकल, वो है पॉपकॉर्न। तो पॉपकॉर्न भी आप जरूर अच्छे से ट्राई कर सकते हैं। इसके अंदर इन्होंने बटर भी डाला होता है और काफ़ी अच्छे लग रहे होते हैं पॉपकॉर्न खाने में ठंड में माल रोड के ऊपर।